क्या तुमने कभी सोचा कि जब भी हमें छींक आती है तो हमारी आंखें क्यों बंद हो जाती है? सबसे पहले ये समझते हैं कि हमें छींक आती ही क्यों है। देखो, जब भी हमारे नाक में पार्टिकल, परफ्यूम या कण वगैरह घुस जाते हैं तो और नाक में जाते ही राज करने लगते हैं और मनमानी करते हैं और हमें और आपको बहुत ही परेशान करते हैं। और फिर दिमाग के पास सिग्नल जाता है, दिमाग समझ जाता है कि ये सभी गुंडे मौली हैं और इन्हें बाहर निकाल देता है, जिसकी वजह से छींक आता है और आंख इसलिए बंद हो जाता है ताकि ये बाहर निकल कर वापस से आंख में न चले जाए।